ناظرین پروگرام وائس آف فیصلہ آباد کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان جی اے تنویر، اور اس وقت میں موجود ہوں نیشنل اسمبلی کے حلقہ 79 میں، جس میں ترقیاتی کام اور اس کے علاوہ جو لوگوں کے مسائل ہیں آج ہم اس کا احاطہ کریں گے۔ یہاں سے جو ممبر نیشنل اسمبلی ہیں چودھری شہباز بابر، مسلم لیگ نون میں کافی جو ہے قد کاٹ کی حامل شخصیت کے طور پہ جانے جاتے ہیں، اور اس حلقے کے بارے میں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ حلقہ جو ہے اس میں اکثر علاقہ جو ہے وہ دیہاتی ہے، اور اس کے علاوہ کچھ شہری علاقہ بھی جو ہے وہ این اے 79 کا حصہ ہے۔ تاہم جو دعوے اور وعدے عوام سے کیے گئے تھے، آج ہم دیکھیں گے کہ انہیں کس حد تک عملی جامہ پہنایا گیا ہے اور فیصلہ جو ہے وہ عوام پر ہے۔ اور جو آج کا پروگرام ہے یہ بھی تصویر کا ایک ہی رخ ہے، یعنی وہ سرکاری پروجیکٹس جو ہیں جنہیں کریڈٹ لیا جاتا ہے، جن کا ایم این ایس کی جانب سے کہ یہ کام جو ہیں ان کے کہنے پر ہوئے ہیں، آج ہم دیکھیں گے کہ کس حد تک این اے 79 میں جو وعدے کیے گئے تھے وہ وفا ہوئے ہیں۔ آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ جیسا کہ ایک سلسلہ ہم نے شروع کیا، فیصلہ آباد کی وہ کانسٹیٹوئنسیز جس میں یہ کلیم کیا جا رہا ہے کہ ترقیاتی پروگرام جو ہیں وہ ریکارڈ سطح تک یہاں پر مکمل کروائے جا چکے ہیں، اسی تناظر میں آج ہم این اے 79 کے اندر موجود ہیں، جہاں سے ایک انتہائی قدآور شخصیت جو ہیں سمندری کی، چودھری محمد شریف، ان کے صاحبزادے چودھری شہباز بابر جو ہیں وہ یہاں سے ایم این اے ہیں۔ جبکہ حلقے کے اندر جب ہم نے موو کیا تو سرکاری ورژن تو یہی ہے کہ انتہائی کام ہوئے ہیں، لیکن لوگوں سے جب رائے لی گئی تو وہ بھی تقریباً ملتی جلتی ہے، یعنی یہ کہا جا سکتا ہے کہ این اے 79 کے اندر سڑکوں کے جال بچھائے گئے، اور اس کے علاوہ گیس جو کہ بنیادی ضرورت ہے شہریوں کی، اس پہ بھی کام ہوا ہے۔ ہم اس پروگرام میں آپ کو وہ تمام معاملات جو ہیں ان سے آگاہی دیں گے جس کا دعویٰ کیا گیا ہے این اے 79 کے اندر، اور اگر اس کا ایک جیسے کہیں اس پر ایک ناقدانہ نگاہ بھی ڈالی جائے تو معاملات کچھ اس طرح سے دکھے ہیں کہ یہاں پر صحت کے سیکٹر میں، انفراسٹرکچر کے سیکٹر میں، اور اس کے علاوہ دیگر جو بنیادی ضروریات ہیں شہریوں کی، اس کے حوالے سے کام تو ہوا ہے۔ البتہ چونکہ یہ ایک سرکاری ورژن ہے، لہٰذا اسے پوری طرح سے تبھی مکمل کیا جا سکتا ہے جبکہ ناقدین بھی اس پر اپنی جو ہے وہ رائے دیں۔ اس وقت اس پروگرام کے اندر میرے ساتھ موجود ہیں این اے 79 سے ممبر نیشنل اسمبلی چودھری شہباز بابر، اور آج کل یہ وفاقی ان کے پاس ذمہ داریاں بھی ہیں سیکٹری اطلاعات کی، یہ پارلیمانی سیکٹری برائے اطلاعات ہیں۔ یہ عہدہ جو پورٹ فولیو ہے ابھی چودھری شہباز بابر کے یہ جو ہے یہ قلم دان انہیں دیا گیا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ جو موجودہ این اے 79 کی حالت ہے، اس میں مزید کن کاموں کی ضرورت ہے، اور چودھری شہباز بابر جو ہیں ان سے کچھ ذاتی سطح کے بھی آج سوال جواب ہوں گے، جس میں ہم جاننے کی کوشش کریں گے کہ جو ان کے فادر تھے جن کا سمندری میں جو قد کاٹ ہے چودھری محمد شریف کا، اور ان کی جو یہاں پر کی گئی عوامی سماجی خدمات ہیں اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں لوگوں کی، آج ان کے حوالے سے بھی ان سے گفتگو کریں گے۔ جی چوئی صاحب، کیسے ہیں آپ؟ بڑی مہربانی، تھینک یو ویری مچ، شکریہ۔ اچھا، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ چونکہ پروگرام کا فارمیٹ جو ہے وہی این اے 79 کے اندر جو ترقیاتی کام ہوئے، جو پروجیکٹس ہوئے ہیں، اس کے حوالے سے کچھ تھوڑا سا پہلے مجھے بتائیں کہ اب تک آپ کے چنور کے اندر یہاں پر کون سے بڑے پروجیکٹس جو ہیں وہ تکمیل کی منازل جو طے کر چکے ہیں؟ اول تو تھینک یو ویری مچ بھائی، آپ نے اس ایشو کو لیا ہے، اور میرے خیال سے ترقیاتی کاموں کے حساب سے اگر ہم بات کریں، اگر ہم ڈسکشن کریں، تو ابھی بھی بہت سارے کام ہونے رہتے ہیں۔ میں یہ کبھی نہیں کہوں گا کہ میں نے 100% سارے کے سارے لوگوں کے کام، لوگوں کے مسائل حل ہو گئے ہیں، ختم ہو گئے ہیں، مگر میں یہ ضرور کہوں گا کہ جو میں نے الیکشن کے ٹائم اپنے بھائیوں سے، اپنے بزرگوں سے، اپنے دوستوں سے جو وعدے کیے تھے، آلموسٹ مور دین 95% مکمل ہو گئے ہیں۔ اس میں سب سے بڑا جو میں کہوں گا کہ اس میرے ٹینیور کے اندر، ہمارے پارٹی پی ایم ایل این کی اندر تنیور میں جو ہم نے کام کیے ہیں، سب سے بڑا یا میرا جو کہوں گا کہ کریڈٹ جائے گا ہماری پارٹی کو، یہ ہوگا کہ ہم نے 65 ولیجز کے اندر گیس کا اپروول بھی ہو گئی ہے، کہیں پہ گیس چل گئی ہے، کہیں پہ گیس کے کام ہو رہے ہیں، کہیں پہ پائپ لائن آ گئی ہے، کوئی انڈر ابھی یعنی کہ ہو رہی ہے، آلموسٹ 65 ولیجز ہیں پور کے، جو کہ اتنے بہت بڑا ایک ہے، جو کہ آج سے 70 سال کے میں اس سے پہلے کبھی اتنا بڑا، اس حساب سے لوگوں کی بیسک نیڈ ابھی
गैस जो है जी, एक जमाने में जब पहले होती थी हम कहते हैं बिजली की बात करें, अभी भी ऐसी जगह हैं पाकिस्तान में, ऐसे भी इलाके हैं, ऐसे भी गांव देहात है जहाँ पर बिजली नहीं है, मगर आज समुंदरी में मैं ये कहूँगा कि चंद शायद कुछ एक आधी बस्ती होगी वहाँ बिजली का प्रॉब्लम होगा। वैसे बिजली का सारा मसला यहाँ पे हल हो गया है, इलेक्ट्रिफिकेशन हो चुकी है, मगर गैस इतनी फैबलेजिस कम दी है। उसके बाद समुंदरी से रोजाना रोड जो है उसके ड्यूलाइजेशन उसकी और इस पर काम काफ़ी हद तक मुकम्मल हो गया है, मोर देन 70-80% काम हो चुका है, उस पर बाकी भी काम अभी चल रहा है। डबल वन डबल टू लेकर आए समुंदरी के अंदर, इसके अंदर बाकी हेल्थ के हिसाब से समुंदरी में 60 बेड्स का हॉस्पिटल फ्रॉम लास्ट 35 ईयर से। इसको इस दौर में आके मैंने CM साहब से रिक्वेस्ट करके इसको मैंने 60 से 120 बेड कराया है, अपग्रेडेशन ऑफ द हॉस्पिटल हुई है, इसके हेल्थ में आपको फैसिलिटी बेहतर होगी। उसके अलावा यहाँ पर एजुकेशन में ऑलमोस्ट 12 से 13 स्कूल हैं जिनके बच्चों के स्कूल में मैंने तवज्जो ज़्यादा दी भाई, क्योंकि बच्चों के स्कूल को मैंने कहा है कि जो प्राइमरी से मिडिल हुए हैं कि मिडिल से हायर हुए हैं, मेरी नज़र में बच्चियाँ जो हैं हमारी बेटियाँ जो हमारी कौम का मुस्तकबिल जो है हमारे मेहमान है उनके हाथ में है, आगे आने वाली नस्लों की तरबियत उन्होंने करनी होती है, वो एजुकेट होंगी वो पढ़ी लिखी होंगी, आपकी कौम की आगे जो तरक्की करने वाली नौजवान नस्ल आने वाली है जो आगे आने वाली है उनके हाथ में। एजुकेशन बड़ी खूबसूरत बात है, देखें हमारे यहाँ पर देहात के अंदर अमूमन बच्चियों की तालीम पर कम तवज्जो दी जाती है, हम ये समझते हैं कि जी बेटे पढ़ा लिए तो ये बेहतर है, जबकि एक बच्ची के हाथ में पूरी नस्ल होती है। खूबसूरत बात की है। अच्छा, इसके हवाले से यानी जैसा कि हम देखते हैं कि यूनिवर्सिटीज़ हैं यहाँ से फासले पर हैं, क्या मुस्तकबिल में कुछ ऐसा सोचते हैं कोई ऐसा इनकलाब लाया जाए तालीम के सेक्टर में कि देहात के अंदर यहाँ पर कोई जैसे कहें कि एक नेशनल कॉन्स्टिट्यूएंसी है उसके अंदर कम से कम एक यूनिवर्सिटी अवेलेबल हो? देखिए हमारे यहाँ पे ये कि हमारे जो कॉलेज है जो बॉयज़ कॉलेज है फिर गर्ल्स कॉलेज भी इधर है, बॉयज़ कॉलेज में BS का प्रोग्राम शुरू हो गया यहाँ पे जो कि यूनिवर्सिटी लेवल के बराबर है। हमने कोशिश की है यूनिवर्सिटी कैंपस यहाँ लेके आने के लिए, मगर वसायल की महदूद की वजह से गवर्नमेंट के बाद सारी बातें इसके भी एक वसायल की कमी होती है उसकी बिना के ऊपर, अब इंशाल्लाह उम्मीद है अल्लाह ने इज्जत दी, अल्लाह ने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को हमारे कहा, मियां शहबाज शरीफ साहब को हमारी पार्टी को दोबारा इस कौम की खिदमत करने का दोबारा मौका दिया, तो मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह आगे 2018 के इलेक्शन के बाद मेरा जो फोकस होगा अपने हल्के के लिए यूनिवर्सिटी की तरफ में तवज्जो बहुत ज़्यादा एक मेन है जो मेरी नज़र में भी है, मेरी ख्वाहिश भी है यहाँ पे कोई यूनिवर्सिटी का कैंपस आए ताकि बच्चों को जो फैसलाबाद जाने की प्रॉब्लम जो हो रही है तो वो कम हो जाएगी। मगर मैं ये भी कहना चाहूँगा कि अभी जो नया मोटरवे बन रहा है जो कि कराची से मुल्तान, मुल्तान से लाहौर, वो हमारे समुद्री से गुजरता हुआ जा रहा है। इस मोटरवे के बाद समुद्री से लाहौर का जो आपका सफ़र है वो सिर्फ 1.25 से 1.5 घंटे रह जाएगा, जो कि बहुत बड़े इनकलाबी एक काम है इंफ्रास्ट्रक्चर के हिसाब से। इससे मेरे अपनी नज़र है, मेरी सोच है कि जो हमारे यहाँ के रूरल एरिया से जो अर्बन में माइग्रेशन जो होती है उसमें भी कमी आएगी। लोगों को दे पीपल कैन ईजिली गो टू लाहौर, चले जाएंगे वहाँ से जाके अपना काम करके शाम को वापस भी आ सकते हैं। और जो दूसरी बात मैंने जो कही है गैस के जो 65 में गैस आएगी, गैस के जाने आने से गांव के अंदर गांव से भी लोग जो शहरों में या फैसलाबाद की तरह बड़े शहर में जो लोगों की तवज्जो होती है लोग जो माइग्रेट कर रहे थे वो भी रुक जाएगा भाई। और यहाँ पर तो ये हो गया था कि लोग जो जिन गांव में गैस नहीं हो रही होती है तो वहाँ के लड़के बेचारे कुआरे रह रहे थे। अच्छे क्योंकि जो बच्ची है जो पढ़ी लिखी है कोई यहाँ पर है किसी के गांव में कि शहर से लेके आएंगे वो कहते हैं जाके सारी बात है ना, हर पार्थियां जलाएगी जी जाके। ये बड़ा खूबसूरत नुक्ता है जी सर, मैंने तो खैर अपने भाइयों का भी ख्याल रखा है कि मेरे नौजवान भाई छोटे हैं उनके भी घर आबाद हो, उनके घर में भी एक पढ़ी लिखी बच्ची है। सारी बात है जो बच्ची एजुकेट होगी अच्छी होगी वो आके पाते हैं जो गैस का सेंटर सर इट्स नॉट फिजिबल नहीं है। फिर गैस की वजह आपको पता है सिलेंडर की वजह से हादसे भी होते हैं, जानों का नुकसान भी होता है। एक बड़ा एग्जाम है जो कि हमारे कायद मियां नवाज शरीफ साहब कायद में हमारे जब मौजूदा प्राइम मिनिस्टर खाकन अब्बासी साहब ने किया था जो कि LNG मुल्क में लेकर आए हैं जी, जिसकी वजह से एक बहुत बड़ा ये कि आप हम यहाँ गैस दे चुके हैं, अगर ये नहीं आती तो शायद हम ये ना दे सकते। अच्छा जी सब ऐसा है कि ये बड़ी खूबसूरत बात है कि जो बुनियादी ज़रूरतें हैं सहूलतें हैं जब वही नहीं मिलेंगी
तो जाहिर सी बात है कि लोगों के दरमियान फिर रिश्ते रबते जो है वो भी कम हो जाते हैं। अच्छा, एक जो किसान है जो खेत में फसल उगाता है और वहां से उसे कैरी करना होता है उसने मंडी तक या उसने किसी गोदाम स्टॉक तक पहुंचाना होता है, उसे सड़क चाहिए होती। आप क्या समझते हैं कि मौजूदा टेनोर में आपने अपने हलके के अंदर ये मामला जो है वो किए हैं, आप ये ध्यान रखा है कि सड़क उन उन जगहों से नहीं गुजरनी चाहिए जहां से जगह महंगी करने का एक जो है अमूमन ये तसव्वुर है, सड़क गुजरेगी तो पैलियां महंगी हो जाएंगी, मरबे महंगे हो जाएंगे, यानी उस शख्स तक पहुंचाइए जिसे जरूरत थी। दूसरी बात बड़ी अच्छी है आपने गुफ्तगु की है, बात बड़ी सर मैं यही बोलूँ, हमारे CM साहब जो हैं, चीफ मिनिस्टर पंजाब जो हैं, उनका KPR खादम अला रूरल रोड प्रोग्राम जो है, उसके भी ये मैं कहूँगा कि हमारे पूरे हलके में काम हुए हैं जो कि इंफ्रास्ट्रक्चर के हिसाब से बहुत बड़ा काम है वो हुआ है। उसके अलावा मैंने भी अपनी कोशिश से जो हमारे गवर्नमेंट से फंड लेके मैंने ऐसी ऐसी जगह सड़क बनाई हैं जहाँ पे 25-25 साल सड़क दोबारा बनी नहीं है भाई, वहाँ पे 30 साल पहले तो सड़क बनी है, बनी है, उसके बाद सड़क का लोग वहाँ से जाकर सड़कें बनाई हैं, उनका रिपेयर किया है, कहीं पर दोबारा सड़कें बनाई है, रास्तों को दोबारा बहाल किया गया है। और जो अब ये सुमरी से रजाना रोड जो मैंने ड्यूलराइजेशन जो रोड कराई है, ये मैं कहता जाऊँ कि इस पूरे सड़क के ऊपर मेरा एक मरला भी नहीं है, मगर ड्यूलराइजेशन यहाँ पर होती है जो अगर जैसे बाकी लोगों के तरीके होते हैं, मुझे तो पता है मैं अप्रूव करा रहा हूँ, अप्रूवल हो गई है, मैं वहाँ पर जाके 2-4 एकड़ ही ले लेता या 10 एकड़ ले लेता जो कि पहले 20 लाख एकड़ था, आज करोड़ रुपये एकड़ हो गया भाई। वो हमने ये नहीं किया, हमने कहा जो हमारे भाई हैं जिनकी सड़क है जिनका है उन्हीं को फायदा हो, यानी जिन्हें जरूरत है उन तक आपने पहुँचाइए। चौधरी शेर अली का एक कदकाठ है फैसलाबाद से, और यहाँ पे जिसे कहें कि नून लीग के हवाले से एक बड़ा नाम है। अच्छा, अब उनके मुकाबिल वहाँ पर सूबाई वज़ीर कानून राना सनाउल्लाह खान है, आपकी पार्टी फैसलाबाद में भी दो धड़ों में दिखती है, एक धड़ा जो है वो राना सनाउल्लाह खान को सपोर्ट कर रहा होता है, दूसरा धड़ा जो है चौधरी शेर अली को सपोर्ट कर रहा होता है। आप क्या समझते हैं 2018 के इलेक्शन में अगर ये धड़े बनी इसी तरह से कायम रहती हैं तो पार्टी के लिए ये बेहतर होगा? ये किसी हिसाब से पार्टी के लिए बेहतर नहीं है, हमें अपने आप को अपनी ज़ात को भाव में रखना चाहिए, अपने मुल्क को अपनी पार्टी को आगे लेके रखना चाहिए। तो यहाँ पे जब भी बात होती है बताते हैं जी ये सनाउल्लाह ग्रुप है, ये चौधरी शेर अली ग्रुप है, आपका किस ग्रुप से ताल्लुक है? मेरा ग्रुप मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ है। अच्छा, ये डिप्लोमेटिक आंसर है, मैं हकीकत है मेरे लिए चौधरी शेर अली साहब भी काबिल एहतराम है, बुजुर्ग हैं, राणा साहब भी मेरे बुजुर्ग हैं, बड़े भाई हैं, सीनियर हैं, मुझे राणा साहब लाते हैं मन के बाद भी जाता हूँ, शहीद साहब लाते हैं भी जाता हूँ। देखिए उनकी शहर की सियासत है, हमारी यहाँ की एक देही सियासत है, इसके अंदर उनका अमल दखल इतना ज़्यादा है नहीं, तो वाई आई शुड मेक माई सेल्फ टू कंट्रोवर्शियल। अच्छा ड्रेस, अब माशाल्लाह पार्लियामानी सेक्रेटरी हैं इतलात के, आने वाले वक्त में थोड़ा सा टाइम रह गया, इसके अंदर आप क्या समझते हैं कि सहाफ़ियों की फलाह बहबूद के हवाले से या मीडिया का जो कोड ऑफ कंडक्ट है उसके हवाले से क्या आप समझते हैं, कौन सी तजावीज़ हैं आपके पास, कोई ऐसा इकट्ठ करने जा रहे हैं साफियों के जिसमें लोगों से कोई मुलाकात हो? नहीं, मैं अपने लोकल सतह पर तो मेरे साफी बरादरी जो है जो मेरे भाई हैं उनसे मुलाकात भी रहती है, पहले भी रहती है, अभी भी रहती है, कल हम बैठे हुए थे जैसे कि आपको होगा कल हमारे इज्तमाही शादियाँ थी जो कि हम पिछले 14 सालों से वालिद साहब के हयाती से अल्लाह ताला हमसे नेक काम करवाता है, रब करीम का करम है हम ये काम कर रहे हैं, कल भी आए हुए थे, सारे डिस्कशन से हुई है। तो मैं तो यही कहता हूँ कि इजहारे का हर को राय का हक है, ठीक है, फ्रीडम स्पीच हर एक के पास है, हर एक को पता है, ठीक है आप बात करें, मगर गुफ्तगु करने से पहले दीन को और इस मुल्क की तो उसको आगे रखें, फिर अपनी ज़ात को अपने किसी ग्रुप को या अपने किसी और चीज़ को ये अपने इदारे को ही होल है उसके बारे में रखें, पहले अपना दीन और अपने मुल्क को आप आगे रखें, आप किसी राय से आप ही किसी गुफ्तगु से किसी के मजहब को या किसी के दीन को दिलदारी ना हो, आप ही गुफ्तगु से मुल्क के अंदर कोई उसका इमेज खराब ना हो, इस पाकिस्तान की
साल में है या पाकिस्तान का एक इमेज है, उसके ऊपर किसी हिसाब से भी आँच नहीं आनी चाहिए। अच्छा चौधरी साहब आ जाते हैं, आपकी सियासत तब तक मुकम्मल नहीं होती जब तक चौधरी शरीफ साहब का तस्करा ना हो। आपकी सियासत मुकम्मल नहीं होती, बल्कि जिस दिन वो टिकट लेकर आ रहे थे, पार्टी टिकट उन्हें दिया गया, तो उस दिन सडन उनका जो था वो राजमीन फचने की जो इनकी डेथ हो गई, उसके बाद जिम्मेदारियां आप पर आ पड़ी अचानक से। आप अपने वालिद को किस हद तक फॉलो करते हैं सियासत के अंदर? देखिए जी, ना तो मेरे वालिद साहब सियासतदान थे, ना तो हम सियासतदान हैं। हमारा जज्बा खिदमत का है, उनका मिशन भी ये था कि अपने इलाके की, अपने भाइयों की खिदमत करने का। हम उसी जज्बे से आए हैं। मुझे मेरे कुछ हैं अपोनेंट कहते भी हैं 64 में सियासत नहीं आती है, नहीं आती है, वो नहीं आती। मैं कहता हूँ भाई अल्लाह ना करे मुझे ऐसी सियासत आए जिसके अंदर आपको लोगों के ऊपर झूठे पर्चे कराने हों, जिसके ऊपर लोगों को आपको पानी के ऊपर लोगों को तंग करना हो, जिसके लोगों को आपको कमीशन खाना हो, जिसके अंदर लोगों के साथ आपको ज्यादती करनी हो। अल्लाह मुझे ऐसी सियासत दूर रखे। हमारी जो सियासत है जिसको हम सियासत कह रहे हैं, जो असल में सियासत का मतलब तो यही है ना, आपने अवाम की भला के लिए काम करना है आपने, और आपकी सियासत के अंदर लोगों की वेलफेयर ही नहीं है, लोगों के लिए काम ही नहीं है, उस सियासत का फायदा कोई नहीं करता। वो तो अपनी जात के लिए कर रहे हैं, फिर अवाम के लिए कुछ नहीं कर रहे। अच्छा चौधरी शीश साहब के कुछ ऐसे प्रोजेक्ट थे समुद्री के अंदर जिसमें उन्होंने कुछ लंगर खानों का एहतमाम किया हुआ था, जिसमें कुछ गरीब गुरबा के वाले से जैसे इज्तमाही शादियाँ के मामला आते हैं, इसमें भी उन्होंने काफ़ी काम किया। आप कुछ उनकी ये जो समाजी खदमात थी इसके हवाले से कुछ कहना चाहें? मैं तो ये बोलूँगा कि आज जहाँ पर मैं हूँ, ये हम लोग जहाँ पर है, ये उनके सदके से ही है, रब करीम के करम से, नेपा के सदके से, चौसा की वजह से, उनकी दुआओं की वजह से भाई हमें। बात यह कि जो उनके फलाई काम थे, जो उनके मिशन थे, वो वैसे के वैसे जारी है, सारी हैं। लंगर खाने भी जारी है, हॉस्पिटल के अंदर है गरीबों को खाना जा रहा, वो भी वैसे के वैसा है। अब मरीज वाले में हमने कौ लंगर खाना खोल दिया, उधर भी कर दिया है, और इज्तमाही शादियाँ जो कि हो रही हैं, इस दफ़ा 25 बच्चियों की हुई थी, उसने हमने 21 हमारे मुस्लिम बच्चे बच्चियाँ थे और 4 हमारे क्रिश्चन बच्चे बच्चियाँ बहन भाई थे हमारे। हमारे कोई नस्ल, कोई मज़हब, कोई इसकी तफरीक नहीं है, ये रब की रजा के लिए है, और इसके अंदर तो हमारा यही है, ये रब का करम है, रब हमसे करवा रहा है। अच्छा सब जो धरना सियासत है, धरना सियासत जब से आई है पाकिस्तान में, पाकिस्तान का जैसे कहें कि ये कहना है मुख्तलिफ सियासी जमातों का कि मौआशी नुकसान भी हुआ, और बाहर हमारा जो इमेज आ रहा है उसके अंदर भी काफ़ी ज़्यादा ख़राबी आई है। अब धरना सियासत चलते चलते आ गई है कुछ इस नहज पे कि तकरीबन मुल्क के जो हालात हैं वो आपके सामने, आप इस हवाले से क्या समझते हैं, आपकी जो सियासी विजन है उस पर क्या कहते हैं, एहतजाज जो है वो किस तरह से होना चाहिए? देखिए एहतजाज है, हर जगह होता है, दुनिया में हो रहा है। आपको देखें अभी अमेरिका में भी एहतजाज हुआ था, डोनाल्ड ट्रंप साहब के ऊपर हुआ था, रैलीज निकाली गई थी। मगर किसी एहतजाज के अंदर मैं ये नहीं चाहूँगा कि किसी गरीब का किसी का नुकसान हो। आप खड़े हो गए एहतजाज का, हर एक को हक है, मगर ये ना करें और लोगों की गाड़ियाँ जला रहे हैं, लोगों की बसें जला रहे हैं, लोगों के रक्शे जला रहे हैं, बच्चे स्कूल में जाने से काबिल नहीं रह गए, पे ऐसे एहतजाज का तो फ़ायदा कोई नहीं है, ना तो माशा आपको अलाउ करता है, ना हमारा दीन हमें ऐसे एहतजाज की हमें तरबियत है। मुझे बता दें इस्लाम के अंदर भी कहीं पे ऐसे एहतजाज हो जिसके एहतजाज करें और आपके यानी कि किसी की माली नुकसान हो या किसी का जानी नुकसान हो, हमें इन चीज़ों को गुरेज करना चाहिए। और वही मैं बात कर रहा हूँ, आप जो भी अमल करें, जो भी काम करें, उससे पहले आपको ज़रा अपने मुल्क का सबसे पहले सोचना चाहिए कि ये मुल्क है तो आप हैं, ये मुल्क है तो आपकी हमारी इज्जत भी है, वक़ार भी है। मैं भी आज एम एल ए हूँ, आप यहाँ पर एंकर हैं, माशाल्लाह अच्छी रोजी खा रहे हैं, अच्छे तरीके से रह रहे हैं, इस मुल्क के बिना पर रह रहे हैं। जैसे जो हमारी माशी यहाँ पर पॉलिसीज़ हैं, मैं देख रहा हूँ कि पावर लूम सेक्टर तकरीबन बंद हो गया है, फैसलाबाद की 60% से ज़्यादा जो मज़दूर आबादी है उसका रिस्क वाबस्ता था, मिल्स के अंदर भी धागा महंगा होने से बहुत सी ऐसी सिचुएशंस बन गई कि वहाँ से लोग बेरोज़गार हो रहे हैं। कौमी सतह पे इस हवाले से कोई पॉलिसी जो है, चूँकि इस वक्त तो मुल्क में फुकदान दिख रहा है, वज़ीर आज़म हमारे जो साबिक हैं नवाज़ शरीफ साहब, वो उन्हें वैसे जो है वो फारिग कर दिया गया, अदालत से वो फारिग हो गए, फिर नए हमारे वज़ीर आज़म आए तो उनके पास कुछ शायद ऐसे इख्तियार अपनी पॉलिसीज़ पर सोच नहीं रहे। आप क्या समझते हैं
कि ये जो मजदूर तबका है अगर इन्हें नौकरियां नहीं मिलेंगी, ये बेरोजगार होंगे, तो जो हालात हैं वो फिर खराबी की तरफ जाएंगे, लोग सड़कों पर आएंगे, मजीद एहतजाज होंगे। देखिए, गवर्नमेंट का काम होता है आपको मौके देना। आज से 4 साल पहले हमारे एनर्जी कैसे था, ना बिजली थी ना गैस था, उसका भुगतान था। वो गवर्नमेंट ने आगे बिजली पूरी की है, गवर्नमेंट ने आगे गैस पूरी की है, गवर्नमेंट ने आगे दहशतगर्दी जो इतना बड़ा एक पाकिस्तान के अंदर नासूर था उसको ख़त्म किया गया है, कराची का अमन ठीक किया गया है। मगर ये माशी जो आप कह रहे हैं, ये लूमों वाली बात आपकी मैं बिल्कुल बजा मानता हूँ, लोगों को है फुकदान आ रहा है हमारे यहाँ, कुछ असल में हमारी मे भी आई एम रॉन्ग, क्योंकि मैं अकल कुल तो नहीं हूँ, हमारे मिलों वाले जो हैं, ये स्पिनिंग मिल वाले स्पिनिंग मिल में ही है, जो लूमों वाला है लूमों में ही है, हम लोग इनोवेशन में नहीं जाते, अपने आगे का तरक्की नहीं करते। दुनिया बहुत तब्दील हो गई है, हमने अब दुनिया के साथ कम्पीट करना है, अपने लोकल लेवल पर कम्पीट नहीं करना हमें। आप लूम बना रहे हैं, आपको उसके अंदर और आपकी तरक्की भी आनी चाहिए, उसके अंदर आपकी जिद्दत भी लेकर आओ आप, उसके अंदर और उसके अंदर एडिशन डेवलप करो, वैल्यू ऐड करो आप। वही मिल्स चल रही हैं, वही कारोबार चल रही है, आपके सामने खाड़ी भी पाकिस्तान का ब्रांड है ना, उसने वैल्यू ऐड की है। जैसे बाकी के देख लें हमारे यहाँ, अगर आप कहें कि मुझे ये बात समझ नहीं आती, हमारे यहाँ कॉटन माशाल्लाह बनती भी है, हमारा सब कुछ है, फिर भी हम बाहर से कॉटन भी इम्पोर्ट करते हैं। यानी आपका कहना है कि नए नए तजर्बे जो है हमें करते रहना चाहिए, हमें उसके अंदर एडिशन करनी चाहिए। हमें धागा बना रहा है उसको धागा या खाड़ी वाला खाड़ी, वो कुर्सी बना रहे उसके साथ आगे कपड़े पैर भी है अपने आप को लेकर आए, आगे प्रिंटिंग भी लेकर आए, आगे अपने आप को बेडअप बनाए, आगे अपने कपड़े बनाए, उस तरफ लेके जाओ ना आप। अच्छा, फिर आ जाते हैं 79 में, पीने का जो पानी है ये बड़ा यहाँ पे मसला है, हेपेटाइटिस के पेशेंट्स उनकी तादाद बड़ी इंक्रीज कर रही है। आप क्या समझते हैं 79 में क्या हुआ इस हवाले से, पानी शफाफ इस हवाले से 79 में पानी का भी कमी है, मैं बोलूँगा काम ज़्यादा नहीं हुआ, क्योंकि पंजाब गवर्नमेंट का हमारा था, CM साहब ने जब कमेटी भी बनाई यहाँ पे साफ पानी की है, इसके ऊपर हर रूल हर जगह पे साफ फिल्ट्रेशन प्लांट लगने थे, ये होना था, उस पर भी हल्का हल्का काम शुरू हुआ है, अभी जब काम हुआ है, क्योंकि उसके अंदर आपको मेरे ख्याल से आप मुझसे बेहतर जानते हैं, साफत में भी हैं, उससे पहले कुछ हमारे यहाँ कुछ ऐसी काली भेड़ों ने उसके अंदर आके कुछ उसके अंदर करप्शन करने की कोशिश की गई थी, क्योंकि CM साहब की टीम ने उसको पकड़ा था, जिसके अंदर डिले हो गया था, वो उस पर भी काम हो रहा है, शुरू हुआ है, मुझसे बहुत काम की जरूरत है अभी। अच्छा, इसमें जायका प्रोजेक्ट आया किस वक्त में, परवेज मुशर्रफ दौर में जायका प्रोजेक्ट आया जिसने चनाब से पानी लाया गया और वो ये फैसलाबाद के अंदर दिया जा रहा है, अभी 55 ये भी पिछले दिनों 6 अरब रुपए की लागत से चौधरी आबद शेर अली की कॉन्स्टिट्यूंसी में साफ पानी के जो प्लांट से पे काम हुआ, पानी फ्राहम किया जा रहा है, जिनकी कैपेसिटी गालबन 10 लाख गैलन योमिया है, तो मुस्तकबिल में आप देखते हैं कि इस सेक्टर पे आप तवज्जो करेंगे? देखिए, वो आपकी बात बिल्कुल ठीक है, मगर हमारा रूरल एरिया है, हमारे यहाँ के लाइनें डालना पूरा जैसा जो सेक्टर है जैसे कुछ है वो है हमारे यहाँ, जैसे यही है हमारी कोशिश भी होगी आगे भी है कि फिल्ट्रेशन प्लांट्स लगाए जाएं, छोटे छोटे लगाए जाएं, जो कि 2 या 3 क्लस्टर बना दिए जाए, 3-4 गांवों को, यानी कि वहाँ पे पानी दिया जाए पाइप्स के बजाय, वहाँ पे लोग जाके पानी मीठा लें और जाके इस्तेमाल करें। तो पाइप की जारी बात है, अभी वहाँ पे इतना नहीं है कि पाइप भी टूट जाते हैं, उनकी रिपेयरिंग होती है, मेंटेनेंस होती है, तो पाइप के इसके अंदर से कई कि अनहाइजेनिक वाटर मिक्स हो जाता है, लोगों को वो जा रहा होता है, उससे बेहतर ये रहेगा। अगर कंपैरेटिवली एक तकाबल किया जाए आपके वालिद जो हैं चौधरी मोहम्मद शरीफ और आपके दरमियान, तो आप क्या समझते हैं कि आपकी सियासत, चूंकि आप कहते हैं उन्हीं के जो है वो कहने पे या उन्हीं की तालीमात के नतीजे में घूम रही है, डिलीवर कर सकेंगी उनके जितना जितना वो डिलीवर कर चुके हैं बगैर MNA हुए? आई डोंट थिंक सो। अगर वो आज MNA होते, अल्लाह ताला उनको जिंदगी देता, रब के फैसले रब बेहतर करता, शायद मुझसे मैं कहते को डबल या 100 गुना बेहतर काम कर सकते। और आइंदा आने वाले इलेक्शन में खुद को कहाँ देख रहे हैं?
एक तो अवामी राय होगी, ज़ाती जज़्बात भी होते हैं। जज़्बात ये है कि मेरे अल्लाह पे तवक्कुल है जी, मैंने जो मेरा मन मेरा ज़मीर मुतमईन है, मैंने 4 साल में किसी को ज़्यादती नहीं की है, थाना कचहरी नहीं की है, खिदमत ही की है। आगे मैं फैसले अपने रब से दुआ करूँगा, रब मुझे और मेरे भाइयों की खिदमत करने का मौका दे, मैं इस काबिल समझता हूँ, ये दे, और मेरे भाइयों के हाथों में फैसला है, वोट का फैसला है, उन्हें डालना है, इंशाअल्लाह रब से पूरा उम्मीद है रब मुझे आगे खिदमत करने का मौका देगा। नाज़रीन आपने गुफ्तगू सुनी NA-79 से मेंबर नेशनल असम्बली चौधरी शहबाज बाबर की, जो कि पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए इत्तला'आत भी हैं। इस गुफ्तगू के नतीजे में हमने कुछ इस तरह से समझा कि 79 के अंदर जो होने वाली डेवलपमेंट थी उसमें बड़ी हद तक जो है वो मेहनत की गई, कोशिश की गई, और अभी कुछ काम बाकी हैं जिन पर आने वाले वक्त में काम होगा। ताहम आज की गुफ्तगू जो है इससे सुनकर नतीजा आप खुद अक्स करेंगे कि आया जो कहा गया वो यहाँ पर हुआ। ये जो मीज़ान है ये आपके हाथ में है, हमारा काम है निशानदेही करना जो हमने 79 में की। जी नाज़रीन, NA-79 के ये जो फुटबॉल ग्राउंड है यहाँ पर मेरी मुलाकात हुई है शेख ताजदीन साहब से। ये फुटबॉल के खिलाड़ी हैं और इनकी उम्र जो है इनके मुताबिक 82 साल है, जिसे ओन किया है यहाँ पर मौजूद जो राणा साहब थे उन्होंने इसे ओन किया कि ये वाकईतन 82.5 साल की उम्र रखते हैं, और 82.5 साल की उम्र में भी ये आज अपने जो फुटबॉल खेलने वाले वो जो इनके शूज़ हैं वो लेकर आए हैं। जरा शूज़ दिखाइए जी, अभी ये शूज़ लेकर यहाँ पहुँचे हैं और इनका ये कहना है कि ये पहनकर अब ये पूरी तरह से दौड़ेंगे भागेंगे। इनसे बात करते हैं कि माशाल्लाह इतनी फिटनेस जो है, 82 साल की उम्र में भी ये यहाँ पर खेलने के लिए आते हैं, और ये इस ग्राउंड के वाले से क्या राय रखते हैं वो इनसे हम जानने की कोशिश करते हैं। जी शेख साहब बताइए कि ये जो ग्राउंड है जी जी इसके बारे में क्या कहेंगे और माशाल्लाह फिटनेस का राज। ये ग्राउंड जेड़ा ना जी राणा गौहर याद नासर इन्हां दी वजह नाल ये ग्राउंड है। जे ये ना हुण महीना एक बुरा हाल पौके दिहाड़े हुण इन्हां दी वजह नाल साडी फिटनेस है, इन्हां दी वजह नाल, क्योंकि इन्हां ने ग्राउंड नूं सवारिया ते असीं आण के इत्थे खेडदे हां। 82 साल की एज में माशाल्लाह इस फिटनेस का क्या राज है, जरा वो तो बस भजते दौड़ते रहना बच्चों के बिच, ना कदे कोई काम किया ना लैना ना देना ना। डाइट क्या है? डाइट है अपना दुध ते घ्यो देसी होवे ते लभ जाए ते उत्थे। सिगरेट पीते हैं आप? सिगरेट पीते हैं। नाज़रीन अगर ग्राउंड आबाद हों तो जाहिर सी बात है कि लोग जो हैं वो फिट रहते हैं, जैसा कि अभी ये शेख ताजदीन साहब का किरदार हमारे सामने है। वो कहते हैं मैं स्मोकिंग भी करता हूं लेकिन मैं यहां पर अगर वॉक करता हूं, जिसके नतीजे में वो पूरी तरह से फिट दिखाई देते हैं, और उनका ये कहना है कि NA-79 में मज़ीद कुछ पार्क जो हैं वो हो जाएँ तो हालात जो हैं नौजवानों को मज़ीद बेहतर हो सकते हैं। जी नाज़रीन, जैसा कि वॉइस ऑफ फैसलाबाद की इस एपिसोड में हमारा जो सब्जेक्ट था वो 79 जो नेशनल असम्बली की कॉन्स्टिट्यूएंसी है उस पर हमने आज जो है वो काम किया, और जो MNA हैं यहाँ से शहबाज बाबर उनसे गुफ्तगू की है। उन्होंने जो क्रेडिट्स दिए उसमें एक फुटबॉल स्टेडियम की बात भी की गई, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन फुटबॉल स्टेडियम जो है, मैं इस वक्त वहाँ पर मौजूद हूँ। ये 4 एकड़ और 9 मरले में वाक़ है, जबकि इसकी हिस्ट्री कुछ इस तरह से बयान की जाती है कि यहाँ पर किसी में कब्जा माफिया जो है वो काबिज था, यहां पर जो है छोटे मोटे अपने घर भी लोगों ने बना रखे थे, और उसके अलावा यहां पर नशा करने वाले अफराद जो है बड़ी तादाद में यहां पर हुआ करते थे। तो ये जो हालात हैं ये अक्सर तब्दील नहीं हुए, इसके लिए ग्रेजुअली मेहनत की गई, इलाके के लोगों ने यहां की सिविल सोसाइटी ने इसमें काम किया और उन लोगों को यहां से बेदखल किया जो काबजीन थे। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं राणा गौहर हयात नासिर साहब, जिन्होंने ये बीड़ा उठाया इस जो है ग्राउंड को खाली करवाने के लिए जिन्होंने एफर्ट की, और आजकल यहाँ पर वो फुटबॉल का जो स्टेडियम है उसके हवाले से मेहनत करते हुए दिखाई देते हैं, जबकि यहाँ पर 2 टाइम जो फुटबॉल के खिलाड़ी हैं वो मेहनत करने के लिए यहाँ पर आते हैं, और लड़के जो हैं वो नशे से बच रहे हैं। बात करते हैं राणा गौहर साहब से और पूछते हैं कि किस तरह से उन्होंने इसे मैनेज किया, और इसके अलावा जो खेल है समुद्री के अंदर उसके हवाले से मजीद क्या यहाँ पर हुआ है। राणा साहब बताइएगा किस तरह से इसे वागजार करवाया और अब किस तरह से ये चल रहा है। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम।
میں نے 1991 میں یہاں کے چیئرمین جناب چودھری محمد اسلم جوڑا اور وائس چیئرمین رانا افتخار احمد خان کی معاونت سے اس گراؤنڈ کو جہاں پر نجائز قابضین نے قبضہ کر رکھا تھا فٹ بال کے لیے بیڑا اٹھایا، اور ان کی امداد کے ساتھ ہم نے اس پر بڑی محنت سے قبضہ کیا، اور 1991 سے لے کر آج تک ہم نے اس کو بہترین طریقے سے سنبھال کے رکھا ہوا ہے، اور اپنی مدد آپ کے تحت ہم نے یہ گراؤنڈ بنایا ہے، اس پہ درخت لگائے ہیں، گھاس لگایا ہے۔ اب ہمارے ایم این اے صاحب جناب چوہری شہباز بابر، انہوں نے ہمارے ساتھ، اور جناب راؤ کاشف رحیم صاحب ایم پی اے نے تعاون فرمایا ہے، انہوں نے چار دیواری کے لیے ہماری پوری پوری امداد کی ہے اور سٹیج بنا کر دیا ہے۔ کھیل کے میدان آباد رہیں تو کہا جاتا ہے کہ ہسپتال ویران رہتے ہیں، کیا سمجھتے ہیں اتنا بڑا حلقہ ہے این اے 79، اس میں اس طرح کے کتنے مزید اسٹیڈیمس جو ہیں وہ ہونے چاہیے جسے نوجوان نسل جو ہے وہ اپنے پاؤں پر کھڑی رہے اور یہ جو نشے ہیں اور دیگر بری عادات ہیں ان سے بچی رہے؟ جی یہ بہت ضروری ہے۔ میں چھوٹا سا تھا تو میرے والد صاحب مرحوم نے مجھے گراؤنڈ میں بھیجا کرتے تھے، جس میں ہم کبڈی، چھوٹے چھوٹے ہوتے کبڈی، کرکٹ اور فٹ بال کھیلتے تھے، الحمدللہ، اور میں، میری 70 سال کی عمر ہے، الحمدللہ میں ہر برائی سے، سگریٹ تک سے اللہ تعالیٰ نے بچا کے رکھا ہے، اور یہی وجہ ہے جو گراؤنڈ میں لوگ جاتے ہیں وہ اپنی صحت کا خیال رکھتے ہیں، اور الحمدللہ میں نے فٹ بال، کبڈی، کرکٹ پنجاب لیول پر تک کھیلی ہے، اور آج تک اللہ دے فضل و کرم سے، اسی گیم کی وجہ سے، اللہ کی رحمت کی وجہ سے میں بالکل پوری طرح فٹ ہوں۔ رانا صاحب کتنے گراؤنڈز اور چاہیے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں، آپ کیا مطالبہ کریں گے یا کیا سجیشن دیں گے اپنے ایم این اے کو اس حلقے کے حوالے سے کہ یہاں پہ اتنے مزید گراؤنڈز ہوں تو جو ہماری یوتھ ہے وہ وہاں ایڈجسٹ ہو سکتی؟ ایم این اے صاحب ہماری ہمیشہ ہی، ایم این اے صاحب نے سپورٹ کی ہے، ایم پی اے صاحب نے بھی سپورٹ کی ہے، حکومت سے میں مطالبہ کرتا ہوں کہ کم از کم کھلاڑیوں کی سرپرستی کرے، مہنگائی کا دور ہے، بڑی مشکل ہے لوگوں کو، بچوں کو ٹائم نکال کر یہاں پہنچنے میں، اپنے گھر کا بھی خیال کرنا پڑتا ہے، لیکن حکومت کی سرپرستی کھلاڑیوں پہ نہیں ہے، خاص کر فٹ بال کے کھلاڑی ہے جو بے روزگار ہیں، تو میری اپیل ہے کہ اس چیز کا خیال کیا جائے، اور بچوں کو جو ڈیزرو کرتے ہیں ان کو نوکریاں دی جائے۔ میری کلب کے، اللہ کے فضل و کرم سے، اس گراؤنڈ سے پاکستان کی بے شمار فٹ بالروں نے نمائندگی کی ہے۔ سمندری کو کبڈی کا جو ہے وہ کہا جاتا ہے گڑھ ہے، یہاں سے انٹرنیشنل لیول کے کھلاڑیوں نے جنم لیا، فٹ بال کے حوالے سے بھی یہاں اچھے نام جو ہیں وہ سامنے آئے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر ان کے علاوہ وہ جو لڑکے محنت کر رہے ہیں، جیسا آپ نے ابھی کہا کہ حکومت سرپرستی کرے تو مزید بہتر ہو سکتا ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں مزید میدان چاہیے ان کے لیے؟ جی بالکل ضروری ہے، ہر معاشرے میں گراؤنڈ سب سے پہلے، سے ہسپتال ویران ہو جاتے ہیں اگر گراؤنڈ آباد ہوں، ہماری وجہ ہی یہی ہے، اب جو بیماریاں ہسپتالوں میں رش پڑا ہوا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ گراؤنڈ کم ہے، ہسپتال زیادہ ہو گئے ہیں، لوگوں کو کھیلنے کے لیے، سیر کے لیے گراؤنڈ، یہ بہت ضروری ہے۔ ابھی آپ نے گفتگو سنی رانا گوہر صاحب کی جو یہاں پر فٹ بال کا اسٹیڈیم چلا رہے ہیں، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ حکومت کو معاونت کرنی چاہیے اٹھتے ہوئے کھلاڑیوں کی جو گروئنگ پلیئرز ہیں، اس کے علاوہ بھی یہاں پر مختلف جو ہیں وہ اسٹیڈیمس جو ہیں بنائے گئے ہیں جہاں پہ کھلاڑی جو ہیں وہ تربیت پا رہے ہیں، تاہم اس وقت جو سب سے بڑا فٹ بال کی ٹریننگ کا اسٹیڈیم ہے وہ یہی ہے جہاں پر ہم موجود تھے۔ چلتے ہیں اگلے پروجیکٹ کی جانب اور دیکھتے ہیں کہ ہسپتال میں کس طرح کے جو ہیں وہ معاملات کیے گئے جس کے نتیجے میں لوگوں کو صحت کی سہولیات مل رہی ہیں۔ ناظرین یہ واحد ہسپتال ہے سمندری کا جہاں پر میں اس وقت موجود ہوں، یہاں پر مریضوں سے گفتگو کرتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ کس طرح سے یہاں ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے، جی بتائیے کیا کس طرح سے ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے، صحیح ہو رہا ہے، لیٹ ہو رہا ہے؟ صحیح ہو رہا ہے۔ آپ آئے تھے تو کیا آپ کو کس طرح سے ٹریٹ کیا گیا؟ بس اور ہے آپ کے چوٹ لگی ہے، آپ اندر آئے، ڈاکٹر نے آپ سے کس طرح سے ٹریٹمنٹ کیا؟ ٹھیک ہے آپ کیا سمجھتے ہیں یہ کافی ہے، یہ ایک ہسپتال یا مزید بھی ہونے چاہیے؟
सर इधर छोटी छोटी से छोटी भी अगर चोट लग जाए तो फैसलाबाद रेफर कर देते हैं। देखे ना कि इतना बड़ा समुद्री है, कितने गांव लगते हैं, फिर भी होना चाहिए, इधर बनना चाहिए कोई अच्छे वाले। अभी भी आए हैं, अम्बला बहुत कम है, एक डॉक्टर है, एक उनके साथ होता है, बस यही है। आप अपने MNA या MPA से क्या अपील करेंगे, वो क्या करें, आप जब कोई सीरियस पेशेंट होगा उसे किस तरह से ट्रीट करवाएंगे यहाँ से? उनको भी पता है सब हालात का, लेकिन वो इशू ही नहीं उठाते हैं, क्या करें, पता नहीं कब का बन रहा है, इतने साल हो गए हॉस्पिटल बन रहा है, उनको पता ही नहीं है, उनको अपनी पड़ी हुई है। अगर आप अपना उनका कोई बीमार होता है, एक मिनट में गाड़ियाँ लैंड क्रूजरें चले जाते हैं, लेकिन हम गरीब आदमी क्या कर सकते हैं। आम आदमी के मसाइल उसी तरह से हैं, वही प्रॉब्लम्स हैं। आप बताइएगा क्या ये काफ़ी है जो हो रहा है या मजीद कुछ होने की ज़रूरत है? काफ़ी ठीक है, लेकिन अमला बहुत कम है, बात जल्दी सुनते नहीं है किसी की, कुछ थोड़ी देर बाद कभी डॉक्टर साहब गायब हो जाते हैं अंदर से, कभी वो कंप्यूटर गायब हो जाता है। अच्छा, आपको भी हम यहाँ पे देख रहे हैं काफ़ी देर से, आप क्या समझते हैं, क्या ये जो नेग्लिजेंस है ये MPs MNAs का है, या फिर आप ये समझते हैं कि अभी इस तरफ तवज्जो हुई नहीं, देखा ही नहीं गया है? एक्चुअली सर ये बात है कि ये MNA और MPA साहब के टनौर से पहले यहाँ पे कुछ भी नहीं होता था, 10 बेड होते थे हॉस्पिटल में, अभी आप ये देखें हार्ट सेंटर बन रहा है, पीछे बन रहे हैं 120 बेड पे ये मुश्तमिल हो चुका है। पहले तो जब यहाँ पे आते थे ड्यूटी अफसर भी कोई नहीं होता था। वैसे तो माशाल्लाह काफ़ी हद तक बेहतर ट्रीटमेंट हो रहा है, लेकिन इसमें मज़ीद एक चीज़ मैं ऐड करना चाहूँगा कि क्या होना चाहिए इसमें ज़्यादातर, कि जितने भी लोग गरीब लोग आते हैं ना, वो ज़्यादातर मेडिसिन अफोर्ड नहीं कर सकते, तो टोटली जो मेडिसिन का खर्चा है ना वो गवर्नमेंट की तरफ से होना चाहिए, ताकि जो मरीज़ यहाँ पर जितने भी लोग आते हैं वो उनके हालात ऐसे नहीं होते कि वो बाहर से मेडिसिन वगैरह ले सकें। तो मैं ये गुजारिश करना चाहूँगा कि ट्रीटमेंट टोटली फ्री होनी चाहिए। हाँ जी, डॉक्टर कार्ड ने वैसे अगे तो सही तरीके नाल दवाई है फिलहाल तो दे रहे हैं, जिदा आवाम वधेगी इस तरह फिर डॉक्टर भी वधे जाएंगे। जी नाज़रीन, आज आपने मेंबर नेशनल असम्बली चौधरी शहबाज बाबर की गुफ्तगू सुनी और उनके हलके में होने वाले काम जो हैं उस पर भी हमने एक जो है सरसरी जायज़ा लिया और उनकी गुफ्तगू भी सुनी, उनके ख्यालात सुने। ताहम फैसला जो है वो आप पर है, अहलियाने हलका पर है कि मौजूदा चनौर में क्या हुआ और मज़ीद क्या होना चाहिए। आज के लिए इतना ही, आइंदा अगले प्रोग्राम के साथ फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।